गाइस, मैं बहुत दिनों बाद ब्लॉग शूट कर रही हूँ। मैं कल शायद थोड़ी सी क्लिप्स ली थी, तो आपको ये एज अ वीक वाला वीकली व्लॉग मिलेगा पूरा। सो टुडे आई विल मेक द पनीर सैंडविच। सो फॉर मी, तो आपको बताती हूँ मैं कैसे, लाइक इन अ हेल्दी वर्जन। यस, पनीर सैंडविच बट इन अ हेल्दी वर्जन। हम कोई बाहर की टोमेटो केचप या कोई बाहर का स्प्रेड या ड्रेसिंग कुछ ऐसा यूज़ नहीं करेंगे, जो हुआ घर से ही होगा। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड विद द रेसिपी। सो करते हैं स्टार्ट। मुझे अपना पता भी नहीं है वैसे कैसे करूँगी मैं, बट देखते हैं, ठीक है। इसके मेन इंग्रेडिएंट्स चाहिए, थोड़ी सी कर्ड, थोड़ा सा मैरिनेट करूँगी इसको मैं। थोड़ा सा घी चाहिए, पनीर तो चाहिए, थोड़ी सी वेजिटेबल्स चाहिए, एंड ब्रेड ऑफ कोर्स, एंड सम मसालास।
तुझे कैसा लग रहा है? आ गया अब। बहुत ही यम्मी था, बहुत। ये आप जरूर ट्राई करना। आप और इसको अच्छा बनाना चाहते हो तो आप इसमें एक मेयो, लाइक पिज़्ज़ा पास्ता सॉस या केचप वगैरह के साथ भी आप ट्राई कर सकते हो। बट एज इट इज़ भी अगर आप ट्राई करोगे ना तो यू गाइस लव इट। डेफिनेटली आप मस्ट ट्राई करना।